एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी। तो बर्तमान जहाँ सूचना मिली आज 5टी जिले में केतेक स्थान में हो वर्षा और पवन जारी है येलो वार्निंग। इलेक्शन वर्षा बाधाप्राप्त हो पारे जमापड़ी। तो क्यों क्यों जिले में अधिकरू अधिक मात्रा वर्षा और पवन रही वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखु, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल पाइपर। ताले लेट नक चलतु खबर पर नजर पकाइबा। तो बर्तमान जहाँ सूचना मिली राज्य में कालबैशाखी जो प्रबल अतिप्रबल तातीर रक्षा मिली। तेबे एहीपरि पाग आगामी 5 दिन पर्यंत लगी रहीपाग विभाग कही। तेबे केतेक स्थान में प्रबल अतिप्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग सहित ऑरेंज वार्निंग जारी कर आगामी 24 घंटा मध्य केन्दुझर, बालेश्वर, मयूरभंज, केन्द्रापड़ा, भद्रक में गोटे 2टी स्थान में प्रबल अतिप्रबल वर्षा हो कह सहित उत्तर दक्षिण उपकूल अंचल किछि स्थान में बिजुली घड़घड़ी सहित पवनर बेग 30 ରୁ 40 किमी हेब बोली कहपरि। पुणी जमापड़ी 17 तारिख राज्य में पुणी फेर ताती ग्रीष्म लगी पुणी अस्तव्यस्त हेब अधा ओडिशा। आईएमडी पक्षर विस्तारित परिसर आकलन अनुसार आसंता मे 17 तारिख राज्य में पुणी थरी तापमात्रार वृद्धि एवं 23 तारिख पर्यंत रही एपरिक यह समय दिनर तापमात्रा दृष्टांतमूलक भाव वृष्टि पाई। एपरिक यह समय मध्य दिन तापमात्रा दृष्टांतमूलक भाव वृद्धि पाइब। यार कारण तापमात्रा ह्रास पाई। विशेषकर उपकूल ओडिशा रे लगातार कालबैशाखी जनित वर्षा और पवन लोकों को गरमरू आश्वस्ति देछि। अन्यपटे पार्श्ववर्ती अभ्यंतरीण जिला केतेक अंचल वर्षा हेबार संभावना रही पाणीपाग केन्द्र आकलन करिछि। एहाकु नै इलेक्शन रे कौनसी बाधाप्राप्त हेब नै बोली पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाइछि। तेणुकरी आपण माने अलर्ट रहंतु। तो यह आज मुख्य खबर। जदि वीडियोटी आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखु, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट, मिलन, ओडिशा।